प्रेम भाई जा रहे हैं आगे, क्योंकि स्लोली स्लोली दो हम जाने वाले थे तो दो डब आके बैठ गए। तो मैं तो अगर आगे जाऊंगा तो ये भाग जाएंगे। प्रेम भाई यहीं से ट्राई कर ले। वेल डन प्रेम भाई, जल्दी से उठाएं प्रेम भाई, उठाए, उठा ले उठा ले उठा ले। अगर वो अंदर चला गया तो मसला हो जाएगा।